मेरे बेटे ईशान को हो गया है सीजनल कोल्ड एंड कफ, तो मैं उसे एक काढ़ा देती हूँ और आज मैं आपके साथ उसी काढ़ा की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो सबसे पहले आप 5-6 तुलसी के पत्ते, एक टुकड़ा अदरक और थोड़ी सी गुड़ और 2-3 लौंग और आप ले लीजिए 7 to 8 ब्लैक पेपर और इस सभी को आप अच्छे से एक खलबत्ते में अच्छे से कूट लीजिए। और इसके बाद आप 1 कप के जैसे बॉइलिंग वाटर में इसे डाल दीजिए और इसे अच्छे से बॉईल कीजिए और साथ में 1 पिंच हल्दी भी डाल दीजिए। फिर जब पानी इसके हाफ हो जाए तब तक आप इसको बॉईल कर लीजिए। फिर जब ये थोड़ा वार्म हो जाए तब आप इसे स्ट्रेन कर लीजिए एंड देन दिन भर में आप इसको 3-4 बार अपने बच्चे को थोड़ा थोड़ा करके पिलाइए। It will give them a great relief from cold and cough. Do try this recipe.